हमारा टेंट देखो, आओ इधर से देख लो पूरी तरीके से। हम लोगों ने यहाँ पे नाराज डैम के पास टेंट को सेट कर दिया है। और ये उधर देखो डैम है, वहाँ पे खूबसूरत सा डैम, और इधर हमारा टेंट। तो अभी टेंट को अंदर से हम लोग सामान रख देते हैं। कुछ सामान जो है हम लोगों ने बाहर रख दिया क्योंकि वो भीगा था, तो वो बाहर सूख जाएगा। और उसके बाद बैग को हम लोग टेंट के अंदर में रख देते हैं। और अभी हम लोग नहाने का प्रोग्राम करेंगे।